हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग। सुनीता दादी की रसोई में आपका स्वागत है। और आज मैं आपको कोई रेसिपी लेकर नहीं आई हूँ। आज मैं आपको सर्दी जुकाम और बुखार के लिए एक काढ़ा बनाएंगे। ये बहुत ही अच्छा काढ़ा बनता है, इससे हमारी सेहत ठीक रहती है। हम इस काढ़े को घर पर बनाकर बिल्कुल आसानी से तैयार कर सकते हैं और ये छोटी छोटी चीज़ें हमारे घर में उपलब्ध होती हैं, उनसे हम काढ़ा बनाकर तैयार कर सकते हैं। मैंने 2 कप पानी लिए हैं और पानी उबलने लगा है। अब हम इसके अंदर 10 से 12 काली मिर्च डालेंगे। काली मिर्च हमारे गले के लिए बहुत ही अच्छी होती हैं। हमारे गले में दर्द या खांसी में काली मिर्च बहुत लाभदायक होती हैं। और इसके अंदर हम डालेंगे, मैंने 3 लौंग ली हैं, ये डालेंगे। ये भी खांसी जुकाम में बहुत ही फायदेमंद होती हैं। इससे हमारे गले में खराश बिल्कुल नहीं रहती और जो गले में दर्द होता है। और ये एक दालचीनी का टुकड़ा लिया है, ये डालेंगे। ये भी बहुत अच्छा रहता है, इससे हमारे इम्यूनिटी सिस्टम अच्छा होता है। और 2 इलायची डालेंगे इसके अंदर। आधा चम्मच सौंठ पाउडर लिया है, इसे आप अदरक भी ले सकते हैं, कद्दूकस करके डाल सकते हैं। ये भी सर्दी जुकाम में बहुत फायदेमंद होता है। सौंठ होती है वो बहुत लाभदायक होती है। और अब हम इसके अंदर 1 चम्मच अजवाइन ली है, ये डालेंगे। और सर्दी जुकाम तो अब जैसे कि सर्दी का मौसम आने वाला है और कोरोना चल रहा है, तो सर्दी जुकाम बहुत जल्दी लग जाता है, तो हमें बहुत डर लगता है। कोरोना टाइम में तो सर्दी जुकाम होते ही तो हम इस काढ़े को घर पर बनाकर बच्चे हों, बूढ़े हों या जवान हों, सभी इस काढ़े को ले सकते हैं और बहुत जल्दी आराम आता है इस काढ़े से। आप एक बार इस काढ़े को ज़रूर लेकर देखना, अगर आपको सर्दी जुकाम आपके घर में किसी बच्चे को, बूढ़े को, किसी को हो तो। और आधा चम्मच हम हल्दी पाउडर लेंगे। अब जैसे कि गर्मी का सीजन है तो अब कच्ची हल्दी उपलब्ध नहीं है। सर्दी के मौसम में आप कच्ची हल्दी ले सकते हैं, वो ज़्यादा फायदेमंद है। और ये मैंने तुलसी के पत्ते लिए हैं 4-5, इनको डालते हैं। तुलसी के पत्ते तो आप सभी जानते हैं कि कितने फायदेमंद होते हैं, बहुत गुणों से भरपूर होते हैं। और ये काढ़ा बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। और ये मैंने गुड़ लिया है, गुड़ से इसका स्वाद थोड़ा अच्छा हो जाता है, क्योंकि बच्चे लेने में इसे आनाकानी करते हैं, तो हम इसमें अगर गुड़ डाल देंगे तो ये बहुत आसानी से बच्चे इसे लेंगे और बहुत जल्दी इससे आराम हो जाता है। हम इसके छोटे छोटे टुकड़े करके डाल देंगे। और गुड़ हमारे गले के लिए बहुत फायदेमंद होता है, इससे गले में बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं रहती। और ये बलगम को में बहुत फायदेमंद होती हैं, जो ये सारी चीज़ें हैं काढ़े के अंदर डाली हैं। और इससे हमारा इम्यूनिटी सिस्टम बहुत अच्छा होता है। तो इस काढ़े को आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। और हम इसको तब तक उबालते रहेंगे जब तक इसका जो हमने लिया था उसका आधा नहीं हो जाता। हमने 2 कप पानी लिया था, तो 1 कप पानी रह जाएगा, तब तक हम इसको उबालते रहेंगे और फिर हम इसको छान लेंगे। तो काढ़ा हमारा बन चुका है, अब हम इसे छान लेंगे। और इस काढ़े को बच्चे हों, बूढ़े हों या जवान हों, सभी ले सकते हैं और इससे बहुत जल्दी आराम मिलता है। इस काढ़े को मैंने अपने घर पर आजमाया हुआ है,
क्योंकि जब भी हमारे घर में किसी को खांसी जुकाम या बुखार होता है तो इस काढ़े को हम लेते हैं। बच्चों को देती हूँ, मैं लेती हूँ तो बहुत जल्दी आराम मिलता है। हम इस काढ़े को ठंडा करके बच्चों को 1-1 चम्मच दिन में 2 बार दे सकते हैं और बड़े 2 से 3 चम्मच दिन में 2 बार ले सकते हैं। इससे बहुत जल्दी आराम मिलता है। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करना। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर करना, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना। मैं मिलूँगी आपको अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।